Back with Gaya Guidance Program. My name is Shabab Khan. I'm your teacher, friend, philosopher and guide. So very warm welcome to all of you. Hope all of you may be fine and you may be enjoying your studies at your home. So today is the first chapter of the prose, that exactly is animals in prison. As the title suggests its meaning, that animals are in the prison, and you know well, there are two words, one is biography and another term is autobiography. Biography means, in Hindi we call it जीवनी. जीवनी means when you write about somebody's life, somebody's achievements and all about his life, that exactly is biography. And autobiography means when a writer, when a person write about himself, that exactly is autobiography. So this chapter is all about Dehradun jail, where Jawaharlal Nehru spent some time there. He experienced with animals, birds and different creatures. So this is all about. See here, this is Dehradun jail. As I told about the term autobiography, this is a book which is written by Jawaharlal Nehru, our first Prime Minister of our country, Jawaharlal Nehru. Its name is इंडिया टुवार्ड्स फ्रीडम. सो ये इनके जीवन की आत्मकथा है जो जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है. और ये जो चैप्टर जो मैं आप लोगों को व्हाट एग्जैक्टली आई एम टीचिंग यू, इट हैज़ बीन टेकन फ्रॉम दैट बुक. सो यू नो वेल, प्रोज जनरली मीन्स स्ट्रेट फॉरवर्ड राइटिंग. प्रोज ये आपके सिलेबस में शामिल है. जो प्रोज पढ़ाने का मेरा एक विजन क्या है, प्रोज से क्या क्या आपको फायदे हो सकते हैं, व्हाट कैन बेनिफिट यू कैन अवेल व्हाइल रीडिंग द प्रोज. सो फर्स्ट पॉइंट इज हैबिट ऑफ रीडिंग प्लेजर. हर लोगों को जिस आनंद मिलता है, पढ़ने में खुशी मिलती है, दिल खुश होता है, माइंड फ्रेश रहता है, आपको एक डिफरेंट लाइफ के एक्सपीरियंस से सीखने का मौका मिलता है प्रोज के जरिया. दूसरा हमारा जो मकसद है, द टीचिंग प्रोज एनिमल इन प्रिजन, इट कैन वाइडन योर वोकैबुलरी. वोकैबुलरी मीन्स वर्ड पावर. वर्ड्स आर टूल्स ऑफ थॉट्स. द मोर यू हैव वर्ड, द बेटर यू हैव आइडियाज, द बेटर यू हैव कंसेप्ट, द बेटर यू कैन एक्सप्लेन एंड एलोबोरेट your thoughts and feelings and emotion. So improve your word power through reading the prose. Third point is very important, pronunciation. Pronunciation is very important. When you speak English, it plays very key role. So you must know how to articulate word clearly, properly, as British received pronunciation suggests its meaning. Next point is we will also learn grammar. In previous session we were discussing on learning grammar and I have taught so many chapters of grammar. So we will also study how grammar is important and we will study. We will contextualize. You can improve your expressions. You can improve your colloquial sentences, and through literature you can broaden your power of imagination, power of thought. तो इससे आपके थॉट बढ़ेंगे. साथ ही साथ आज दुनिया में अंग्रेज़ी सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं पढ़ाई जाती है, बिहार में नहीं पढ़ाई जाती है. जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि इंग्लिश इज़ अ वर्ल्ड लैंग्वेज एंड इट इज़ टॉट ऑल ओवर इंडिया. एंड देयर आर 4 रिक्विजिट स्किल्स ऑफ लैंग्वेज, दैट इज़ लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग. तो ये चारों स्किल्स, how can we improve and enhance 4 requisite skills of language. So ये सिर्फ रीडिंग नहीं है, इससे रीडिंग हम लोग
लिंग्विस्टिक्स स्किल्स और लैंग्वेज स्किल्स, दो स्किल्स होते हैं, दोनों को इम्प्रूव करते हैं। लिंग्विस्टिक स्किल्स का मतलब होता है वर्ड पावर, प्रोनाउंसिएशन, एक्सप्रेशन, ये सारे आप लिंग्विस्टिक स्किल के अंतर्गत रखते हैं। जबकि लैंग्वेज स्किल की बात होती है, जो मॉडर्न अप्रोच अंग्रेजी पढ़ाने का है, वो लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग, जिसे शॉर्ट में हम लोग LSRW टेक्निक कहते हैं। इस विधि के ज़रिया, इस मेथड के ज़रिया, इस अप्रोच के ज़रिया हमें आपकी अंग्रेज़ी बेहतर होगी, आप अंग्रेज़ी महारत हासिल करोगे। तो ये हमारा मकसद है, मेजर जनरल एम। दूसरा जो हमारा इस चैप्टर पढ़ाने का जो जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है, इसका मेजर बेनिफिट ये है कि आप सभी बच्चे यू कैन कम टू नो अबाउट हु वाज जवाहरलाल नेहरू, उनके बारे में, उनके लाइफ के बारे में, उनके अचीवमेंट के बारे में, उनके राइटिंग के बारे में, उनके स्ट्रगल के बारे में जानने का मौका मिलेगा। दूसरी बात, हम लोग इस चैप्टर के जरिया वी विल ऑल्सो लर्न अबाउट फ्रीडम स्ट्रगल, हाउ इंडिया गॉट इट्स इंडिपेंडेंस, हाउ वी हैव टू fight with Britishers to attain our independence. So we will also learn, and you know well that Jawaharlal Nehru was a great lover of nature. आप इस चैप्टर के ज़रिया ये भी जानेंगे कि जवाहरलाल नेहरू कैसे नेचर से उनका जुड़ाव था, रिश्ता था, संबंध था। वो एक बहुत बड़े लवर ऑफ नेचर थे, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। और दूसरा मेजर सबसे बड़ी बात जो इस चैप्टर के ज़रिया, इस चैप्टर के माध्यम से जवाहरलाल नेहरू ने जो देहरादून में जेल में 14 महीने 15 डेज जो बिताया, उन्होंने इस दरमियान उनका जो एक एक्सपीरियंस रहा बर्ड्स के साथ, एनिमल के साथ, और वहाँ के आसपास सराउंडिंग्स में जो उन्होंने एक्सपीरियंस गेन किया, वो इस चैप्टर में उन्होंने डिस्कस किया है। और इस चैप्टर की एक बहुत बड़ी फिलॉसफी भी ये है कि जियो और जीने दो कॉन्सेप्ट, लिव एंड लेट लिव। तो ये इसके ज़रिए हम लोग सीखेंगे और हम लोग भी नेचर से लव करना शुरू करेंगे, और हम लोगों को हर छोटे छोटे क्रीचर से भी प्रेम करना चाहिए इसके ज़रिया। अब हम लोग जाने, क्या आप बता सकते हो कि 14 नवंबर किस महापुरुष का जन्मदिन था? डू यू नो हु वाज बोर्न ऑन 14th of November? Yes. Can you tell who was the first Prime Minister of independent India? Yes, it was Mr. जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू के बारे में मैं बताना चाहता हूं आपको। जो जवाहरलाल नेहरू, यू मस्ट नो अबाउट जवाहरलाल नेहरू। ये सबसे बड़ी बात, बच्चों से काफ़ी इन्हें प्यार था। ही हैड मच लव एंड अफेक्शन फॉर चिल्ड्रेन, ही वॉज क्रेजी अबाउट चिल्ड्रेन, और इसीलिए पीपुल कॉल हिम चाचा नेहरू। He was great fond of children, और इसीलिए we celebrate Children Day in his memory. His father was Motilal Nehru. He was a very successful lawyer. He belongs to very elite class family. He was very wealthy man. और on the other hand, Jawaharlal Nehru, the main point, he became first Prime Minister of independent India, or he received his primary education at home. Then he went to England for higher education. In England there is a very elite school, that is a Harrow, where he studied there, and after that he went to Cambridge University. It is one of the renowned universities in the world, which is known for quality education. Fortunately, Jawaharlal Nehru was admitted there, and he started studying there. He studied laws, natural science. Having got all his education, he came back to India.
and he saw many problems here. He saw many sufferings. So he decided to become a leader of the country. He came to know about Mahatma Gandhi. He consulted him and he followed his principle of life, non-violence. And so he was great. And on the other hand, you must know Jawaharlal Nehru, one of the most successful writers of the world. He was the master of prose. So इसलिए उनकी राइटिंग आपके सिलेबस में शामिल की गई ताकि you can come to know about his writing. And then he became world famous politician. He was a dreamer, humorist, an artist in words. मैं बता दूं, one more important thing about जवाहरलाल नेहरू, उनकी 3 राइटिंग बहुत ही important है, most important writing. जो मेरा चैप्टर है, द चैप्टर विच आई हैव टेकन एनिमल इन प्रिजन, इट इज एन ऑटोबायोग्राफी, इट इज ऑल अबाउट हिज लाइफ. It has, this chapter has taken from there. Then second book is The Discovery of India. It is a world famous book. It is also taught everywhere and it is available everywhere. Next, Glimpses of World Story. ये किताबें जो हैं बहुत ही मशहूर किताबें हैं, जवाहरलाल नेहरू की बहुत ही मशहूर राइटिंग है. और जब when जवाहरलाल नेहरू was in jail, जब वो जेल में थे, उनकी he had a daughter and her name was Indira Gandhi. He started to write letter through jail to her daughter. That is a thoughts letter from father to his daughter. It is also book, a small book, and previously it was taught in intermediate classes. And ये बहुत ही important writing है. आप कहा जाता है the more you read the better you can write. तो when you go through the writings of Jawaharlal Nehru, you can get acquainted with writings and you can command over language and you can improve your language. So it was all about Jawaharlal Nehru, world famous personality, and everybody is familiar with his personality. तो दो चीज़, इनका जन्म 14 नवंबर 1889 और इनके डेथ 27 मई 1964 में हुआ. अब जो मैं द चैप्टर विच आई एम गोइंग टू टीच ऑल ऑफ यू, द टाइटल ऑफ द चैप्टर इज एनिमल्स इन द प्रिजन. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है. और as far as my personal experience and opinions are concerned regarding this chapter, first and foremost, you go through twice, thrice and read the book, read the chapter again and again, so that you can get mastery in language. Read aloud, read silently, do skimming, do scanning. There are several techniques of reading the book. So as you know, animals in prison, it is the first chapter of your syllabus. So it is a remarkable chapter of prose. अब आपको लगता होगा कि जवाहरलाल नेहरू एक काबिल आदमी, एक कामयाब इंसान, एक सक्सेसफुल लॉयर, ऐसे लोगों को जेल जाने की क्यों जरूरत पड़ी? Why he has been to jail? What was the reason behind it? This question must be in your mind and it must be hunting. क्योंकि शरीफ लोग तो जेल जाते नहीं हैं, लेकिन it has its history. पहले, before the independence of our country, Britishers were ruling India. They were dominating all over India. They made us slave and we were working under them. To liberate from Britishers, we have to raise our voice, our demands. For that, for fighting against Britishers, our leaders had to go to jail. वो किसी गलत काम के लिए जेल नहीं गए, ऐसा मत सोचेंगे आप लोग. वो देश की आज़ादी के लिए,
देश को अंग्रेजों से मुक्ति दिलाने के लिए हर लोग अपने जो देश, जो भारत, जो सोने की चिड़िया कहे जाने वाला देश, भारत एक दुनिया का अनोखा देश जो अपने संस्कृति और सभ्यता के लिए पूरी दुनिया में मशहूर है, वो अंग्रेज लोगों ने इस पर कब्जा कर लिया था। इसके लिए, अपने हक अधिकार के लिए उन्होंने आवाज उठाया, लड़ा, और जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, ये सारे हमारे देश के हीरो, फ्रीडम फाइटर जो जेल गए। तो जवाहरलाल नेहरू भी इज वन ऑफ देम। ही वॉज वन ऑफ द ग्रेट फ्रीडम फाइटर्स ऑफ द कंट्री. As you told, Jawaharlal Nehru has written an autobiography towards freedom. The chapter Animal and Prison has taken from there. He had been to Dehradun jail. He shared all experience, whatever he has seen animals in the prison. He was in direct touch with the nature. He has seen different animals, birds, insects, and grew his interest in nature and have become fond of animals. The chapter suggests that animals are in the prison. It has a beautiful sight of Himalaya mountain from the jail. He enjoyed beauty and the pleasure of joy in the jail. जवाहरलाल नेहरू ने, जो मैं अभी आप लोगों को बताया शॉर्ट में, कि जब वो देहरादून जेल में थे तो उनका डायरेक्ट संपर्क नेचर से बना, और वो अपने जेल के दरमियान, रहने के दरमियान, वो क्रिएटिव वर्क क्या करते थे, किताब लिखने का काम। जेल से वो अपने बेटी को ख़त लिखा करते थे, जो दुनिया की मशहूर किताब बनी। जेल में रहने के दरमियान अपने समय का सदुपयोग कर कर वो नेचर से जुड़े। जो तो हम लोगों को ये चैप्टर 2-3 महत्वपूर्ण सीख देता है कि समय बहुत ही हम लोगों का मूल्यवान है, और अंग्रेजी में कहावत है, टाइम एंड टाइड वेट्स फॉर नो मैन। वेस्टेड टाइम नेवर कम बैक इन योर लाइफ। बच्चों, आपका वक्त बहुत कीमती है, जो बीत जाता है वापस नहीं आता है। इसलिए आप इन महापुरुषों से, दे आर सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन टू अस. They teach us valuable lesson in our life that don't waste your even moment of time. Time is very precious. Second thing, इन्होंने जो सिखाया, हम लोगों को इस प्रोज के जरिए सीखेंगे कि हम लोगों को अपने नेचर से जोड़ना चाहिए। उसमें आपका मेंटल पीस, जॉय, आप एनिमल से लव पैदा कीजिए, पेड़ पौधे से लव पैदा कीजिए, उनको केयर कीजिए, उनको नुकसान न पहुंचाएं। और तीसरी फिलॉसफी जो मैं भी अपने जीवन में अमल करता हूँ, अगर इफ़ यू डू नॉट कॉज हार्म टू एनी एनिमल्स, एनी बर्ड्स, एनी इंसेक्ट्स, दे विल नेवर अटैक यू, दे विल नेवर डिस्टर्ब यू, दे विल नेवर अटैक यू। तो इसी को कहते हैं पॉलिसी, फिलॉसफी है लिव एंड लेट लिव। अगर किसी जानवर को, किसी परिंदा को, किसी भी इंसान को आप अगर परेशान नहीं करोगे तो वो भी आपको परेशान नहीं करेंगे। आप किसी पर हमला नहीं करोगे तो कोई आप पर हमला नहीं करेगा। तो ये हम लोगों के लिए बहुत बड़ी सीख है। और अब देखें हम लोग की कीवर्ड्स, क्या क्या इसमें कीवर्ड्स हैं जो मैंने स्लाइड में शामिल किया है, आप लोग को बताऊंगा। एनिमल्स इन प्रिजन, मैंने बताया कि ये आपके सिलेबस का पहला चैप्टर है। इट इज़ द फर्स्ट चैप्टर आपके टेक्स्ट बुक का, जो आपके स्कूलों में पढ़ाई जाती है, रेनबो टेक्स्ट बुक। ये 2 हिस्सों में बांटी गई है, प्रोज और पोएट्री। प्रोज चैप्टर का ये पहला पार्ट है। एनिमल्स ऑफ प्रिजन हैज़ बीन टेकन फ्रॉम हिज ऑटोबायोग्राफी टूवर्ड्स फ्रीडम। मैं बता दिया, he has shared all his experiences, feelings and ideas with nature in देहरादून जेल। देहरादून जेल में जब जवाहरलाल नेहरू थे, सारे अपने अनुभव को, सारे आइडिया को उन्होंने शेयर किया। और उन्होंने 14 महीना 15 दिन यानी 14.5 महीना देहरादून
जेल में देश की आज़ादी के लिए, भारत को आज़ाद कराने के लिए, ना कि अपने आप को आज़ाद करने के लिए, सभी भारतवासियों को अंग्रेज़ों के से मुक्ति दिलाने के लिए वो देहरादून जेल में 14.5 महीना रहे। इस दरमियान ही बिकेम फैमिलियर विद एवरी बिट ऑफ इट। वो जेल में हर छोटी छोटी चीज से परिचित हो गए। दीवार पर हर तरह के दाग निशान, कीड़े मकोड़े, हरी घास, सभी से वो परिचित हो गए। जमीन पर कहाँ गड्ढा है, कहाँ ऊंच है नीच है, सारा चीज, हर चीज से वो परिचित हो गए। और वो हरी हरी घास जो जेल में थी उसे हमेशा वेलकम करते थे, उसे नुकसान नहीं पहुंचाते थे, और छोटे छोटे पत्थरों को उन्होंने अपना दोस्त बना लिया। He never considered himself alone in the cell. Several insects lived there. जेल जो जहाँ थे जवाहरलाल नेहरू, वहाँ काफ़ी इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़े थे। और लिजार्ड्स, छिपकली, जो अक्सर आप अपने घरों में देखते हैं, वो भी वहाँ अपना घर बनाए हुई थी। और छिपकली जो शाम में अपने शिकार के लिए निकलती है, वो जब जवाहरलाल नेहरू वॉल के ऊपर देखा करते थे कि वो अपने शिकार के लिए कैसे अटैक करती है, काफ़ी उन्हें इससे मज़ा मिलता था, काफ़ी वो इंजॉय करते थे, इससे उन्हें अपनापन लगता था। नेहरू जी बहुत सारे जेल में रहे, लेकिन जवाहरलाल नेहरू देहरादून जेल से उनकी स्पेशल यादें जुड़ी हुई हैं, और इस जेल को वो कुछ खास मानते हैं। इट इज़ वेरी स्पेशल टू हिम। द जेल वॉज वेरी स्मॉल वन, इट वॉज नॉट रादर ए बिग जेल, इट हैज़ ए वेरी स्मॉल सेल एंड द रूम वॉज सो too small to walk, so prisoners were allowed for morning and evening walk in the jail. It was just away 100 yards in front of gate. It gave a beautiful view of the mountains, fields and public road at some distance. जब जवाहरलाल नेहरू जेल में थे तो जो उनका कमरा था बहुत छोटा था, जहां लोग आसानी से टहल नहीं सकते, इसलिए वो टहलने के लिए बाहर निकलते थे, और जिसके ज़रिया जो मेन गेट का काफ़ी खुला हुआ था लेकिन लॉकअप था, उससे काफ़ी खूबसूरत पहाड़ के नज़ारे, फील्ड और पब्लिक रोड दिखते थे, जिससे उन्हें दिस वॉज नॉट वेरी प्रिविलेज फॉर जवाहरलाल नेहरू, दिस वॉज नॉट प्रिविलेज, इट वॉज कॉमन फॉर ऑल, common for A and B class prisoners. It was very common for all. It was not special for him. But one thing is very important was there. There was a small building named European lockup. अंग्रेज़ों के लिए भी वहाँ एक लॉकअप बनाया गया था, कैद खाना बनाया गया था. It was within compound, but outside jail wall. It was within compound. It had no enclosing wall. दीवार चारों तरफ इसमें घिरी हुई नहीं थी. It was open. So a person inside could have a view of mountain of life outside. बाहर में जो हिमालय के जो थे वो इंसान नज़ारा देख सकते थे. And European convicts were kept there. वहाँ भारतीय लोग नहीं रहते थे, क्योंकि अंग्रेज़ लोग भी, उन्हें भी जेल में कुछ गलत करने पर जेल में डाला जाता था, लेकिन भारतीयों से अधिक उन्हें सुविधा दी जाती थी. सी हाउ इंडियंस वर डिस्क्रिमिनेटेड इवन इन जेल. सो दे वर अलाउड फॉर मॉर्निंग एंड इवनिंग वॉक देयर. So the third thing is the prisoners who have been confined to jail for long time appreciate psychological value of walks and open views. जब जो कैदी जेल में लंबे टाइम रहा करते थे
उनके माइंड पर जेल का जो खुलापन, जिससे पर्वत का दिखना, रोड का दिखना, कैदी के, प्रिजनर्स के, कन्विक्ट्स के माइंड सेट पर असर करता था। इससे उनका साइकोलॉजिकल वैल्यू बढ़ता था। और नेहरू लव्ड आउटिंग सो मच, ही लव्ड एक्सकर्शन वेरी मच, यहाँ तक कि he did not give it up during monsoon when there was ankle deep water. Even he walks, he felt very happy to see the beautiful sight of towering Himalayas. It gave him so much joy, which removed the weariness of person. He grew his intimacy with mountains and became very much enjoyed, and whenever he was free he always gazed mountains. One of the Chinese poets wrote down, flock of birds have flown high and away, a solitary drift of cloud too has gone and wandering on. जब परिंदों के, चिड़ियाओं के जो झुंड ऊपर से उड़ा करते थे, और उसकी प्यारी हवाएं, बादल जो आसमान में घूमते थे, और उससे उनको लगता था कि कभी ही नेवर फील्स अलोन, और जो भी उनके दिन भर की टायर्डनेस थी वो खत्म हो जाया करती थी। द पोएट, चाइनीज पोएट एक्सप्रेस्ड इट इन हिज वर्ड्स। ली टापो is a Chinese poet who is known as Li Bai. He composed 14,000 poems. In his poem he tells he never feels tired and boredom and weary in the prison. When he watches Ching Tang Peak, all his weariness and gone and soothe the mind. कभी भी जेल में, ये जेल की खूबी थी, खसूसियत थी कि जेल में कभी थकावन नहीं लगता था, बोर्डम नहीं लगता था, हमेशा नेचर से जुड़े हुए रहते थे, और इससे दिमाग ठंडा और बेहतर रहता था, माइंड फ्रेश रहते थे। Spring was very pleasant in Dehradun jail because it was larger than in plains. All leaves fell down from trees and looked naked and bare. स्प्रिंग का जो सीजन, मौसम बहार जिसे कहते हैं, वो देहरादून ऐसे भी टूरिस्ट प्लेस है, वहाँ का नज़ारा बहुत ही ब्यूटीफुल होता है, और आज भी लोग जाते हैं और देखते हैं वहाँ। तो स्प्रिंग वहाँ ज़्यादा, और सारे जगहों से स्प्रिंग का जो मौसम है वहाँ ज़्यादा रहता है। और इस मौसम में बहार में, स्प्रिंग सीजन में पेड़ से पत्तियां गिर जाती हैं, पेड़ बिल्कुल नंगे दिखते हैं। ट्रीज लुक्ड cheerless and weak without leaves. When there were no leaves in trees, it looks sad, cheerless. There were 4 magnificent peepal trees in front of prison gate. In spring, new leaves come out from trees, and the writer is happy to see the sight of fresh bud to leaf. जेल के बाहर 4 पीपल के पेड़ थे, और जब पेड़ से पत्तियां गिर जाती थी और फिर पत्ती बर्ड से लीफ में चेंज हो जाते थे, तो ये बहुत ही सुहाना पल था उनके लिए। इट वॉज वेरी प्लेजेंट moment for him and he enjoyed it so much. See here, Nehru had never seen fresh mango leaves which are reddish brown russet colored like the autumn color on the Kashmir hills. The color of leaves soon become green. See, जब मौसम, ये पेड़, ये रसट कलर है, ये जो आम की पत्ती है, इस तरह की पत्ती उन्होंने, ही हैड नेवर सीन इट। व्हेन इट कम फर्स्ट
it looks like russet color, brown color, and soon this color becomes green. So he enjoyed this thing so much, very much he enjoyed it, he loved it. You know, monsoon and rain always welcome in Dehradun. They ended after summer heat. बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने पर जब बारिश होती है तो बहुत लोगों को अच्छा लगता है, प्लेजेंट लगता है। देहरादून इज़ वन ऑफ द बेस्ट प्लेस फॉर रेन गॉड। यहाँ जो है बारिश अक्सर होती है, अब बहुत ही बारिश होने में सुहाना और मज़ा लगता है। Autumn was pleasant like winter, very pleasant here. When it rained heavily and the piercing cold winds blew, which gave warmth and comfort. Hailstone fell down, it felt like somebody bombarding. पत्थर का होना, ऊपर से गिरना, रिमझिम बारिश होना, इससे जो मौसम का जो बहुत ही सुहाना होता था। और काफ़ी इन सारी चीज़ों का जवाहरलाल नेहरू जेल में मज़ा लेते थे। एक घटना he always remembers, he never forgets it. It was 24th of December 1932, which was very important for him, very memorable day for him. There was thunderstorm, खड़खड़ाहट, बिजली चमकती है, आप फील करते हो, thunderstorm. Rained whole day, दिन भर मूसलाधार बारिश हुई और बिटरली कोल्ड, एकदम कनकनी ठंडा महसूस। इट वॉज मिजरेबल डे फॉर हिम, ये बहुत ही उनके लिए ख़राब दिन था इस दिन, क्योंकि ये अपनी आत्मकथा के जरिया फर्स्ट पर्सन में जवाहरलाल नेहरू अपनी कहानी शेयर कर रहे हैं जेल में। उनके लिए काफ़ी मिजरेबल डे था, क्योंकि दिन भर बारिश हुई, बिजली चमकी, पत्थर गिरा और मौसम बिल्कुल ठंडा, काफ़ी ठंडा मौसम था, जिसके कारण बट इन द इवनिंग when the Himalaya covered with snow all misery, जब शाम का वक्त हुआ, जब उन्होंने हिमालय को देखा, देखिए, और पूरा हिमालय जो है बर्फ से घिरा हुआ था, दिन भर की जितनी सारी इनकी थकान, सारी परेशानी सेकंड में दूर हो गई, all weariness gone. See, in jail he was observant of nature's ways. He was various animals and insects. जेल में जब वो जवाहरलाल नेहरू थे, हर चीज़ को बारीकी से देखा करते थे, ऑब्जर्व करते थे और पैनी निगाह रखा करते थे। And he watched various animals and insects. He always struggled with bedbugs, mosquitoes, flies and wasps and hornets. There were around 100 of them in cells. सेल का मतलब जेल की छोटी कोठरी को कहते हैं। बहुत तरह के कीड़े मकोड़े 100 तरह के थे उसमें, फिर भी वो परेशान नहीं हुआ करते थे उनसे। वो नेवर कॉज्ड एनी हार्म टू देम। जवाहरलाल नेहरू ने कभी भी इन परिंदों को, कभी भी इंसेक्ट्स को, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। इसलिए एज ए रिजल्ट सो दे नेवर अटैक्ड हिम, बोथ रेस्पेक्टेड ईच अदर। आप देखिए, आप एक कीड़ा देखते हैं, मच्छर देखते हैं, खटमल देखते हैं, देखने पर इमीडिएटली यू अटैक देम एंड फाइनली किल देम, बट देयर वर अराउंड 1000 ऑफ देम। बट जवाहरलाल नेहरू, सी लुक हाउ वाज ग्रेट एटीट्यूड। और इन्होंने नुकसान न पहुंचाया, कभी न खटमल इन्हें काटा, न कभी मच्छर इनको नुकसान पहुंचाया, कुछ नहीं। देखिए, दिस इज बैट्स, इसको चमगादड़ कहते हैं। ही डिड नॉट लाइक बैट्स बट ही हैड टू एंड्योर देम। चमगादड़ इनको पसंद नहीं था, नेवर लाइक्ड इट एट ऑल, बट it was compulsion that he had to endure them. They flew soundlessly in the evening. आप देखते हैं शाम में चमगादड़ बिना आवाज के सर के ऊपर से पार होता है, और इससे काफी इन्हें डर था
Jawaharlal Nehru was very horrified and very, afraid of them. लगता था कि they would hit him, कब उल्ला हल कर लें. But he felt sometime that they were passing through an inch of his. कभी महसूस हुआ करता था कि लग रहा कि चेहरे के 1 इंच दूर से पार हुआ. काफ़ी डरते थे. फिर भी इन्होंने चमगादड़ को किसी ढंग का नुकसान नहीं पहुंचाया. In his jail, he used to watch the ants and the white ants for an hour. जेल में छिपकली देखते थे. छिपकली कैसे शाम में ये अपना शिकार करती है, इसको देखते थे. Nehru was a very serious reader in Lucknow jail. At first, you must remember that Nehru was a great reader. Why he has become world famous writer? Because he never wasted, as I told you, never wasted his time. He valued his time. So he became a very successful writer. Squirrel, एक वाक्य है कि नेहरू when he was in his room, पढ़ने में इतना वो मग्न थे, he was engrossed in studies, that squirrel उनके पैर के ऊपर आ रही है, जा रही है, but he never harmed him. और वो स्क्यूरल समझ रहा था कि वो पेड़ के ऊपर चढ़ रही है. See how was attitude and how he was great lover of the nature. In beginning there was a fear, but fear soon vanished. Pigeons abounded all the jails. कबूतर देख रहे हैं आप, उनके दरवाजे, जहाँ जेल में सेल था, कबूतर का बहुत घर बनाए हुए थी. और वहाँ के जो जेल ऑफिशियल थे, they would always kill him and enjoyed eating it. But he felt very sorrow. Oh my God, what they were doing? Why are they killing? And ये इतना उन कबूतर को टेम बना लिया, मैना को इतना करीब बना लिया कि शाम में हमेशा he would provide food for him. और जब कबूतर को खाना नहीं मिलता था तो वो आकर आवाज़ निकालती थी. फिर then he would provide food for him. फिर ये नैनी जेल की इन्होंने छोटी सी अपनी एक एक्सपीरियंस शेयर किया है in his prose. See, this is a parrot. Parrots are loving each other. One is male parrot, second one is lady parrot. How they are quoting love, how they are sharing their love each other, and he enjoyed it, very much enjoyed. Sometimes there were fierce fight between male and lady parrot. कुछ difficult words का इस्तेमाल हुआ है. There are some difficult words have been used in the prose. I have already explained here all the words. You will look at the words and its meaning and pronunciation. It will be enclosed in when YouTube channel. There you will look at it, and you will, in this way you can widen your vocabulary and word power. So all words, you can use these words in sentences, because you cannot cram the words. You cannot command over the word unless and until you use the words. So these are very important words which you can see here. We learn every time. See, I was really confused. I never taught this chapter before. G-A-O-L. Normally it is written Geol. I was very confused. What does it mean? When I consulted dictionary, I have come to know, oh, this means jail. This means prison. In this way you can improve. You can use the words in sentence. This word is noun. Dent. Dent means निशान. जेल में जब नेहरू जो थे तो निशानों का दाग का निशान था, उसे डेंट कहते हैं. सेल का मतलब, ये सारे बहुत सारे वर्ड्स हैं. इट वुड टेक लॉन्ग टाइम if I explain all difficult words. For your help and supports, I have enclosed all difficult words in your, and you will look it, you will use it. In this way you can improve your vocabulary. See the number of words, as I told. See, here are assignment for all of you. Read the following sentences and write T for true and F for false statement. See here.
It's very important that it can check. Nehru disliked his little cells. Is this sentence true or false? So you can write here whether it is true or false. You will do it. Nehru lived with other prisoners in his cell. Is sentence true or false? You will do it. Nehru was allowed to go out for walk in front of gate. These are the assignment for all of you. And on the other hand, you will complete the sentences. और इट इज़ माई पर्सनल ओपिनियन, जब आप प्रोज को पढ़ते हैं इसे बार बार पढ़ो, हर वक्त पढ़ोगे, यू विल फील इंजॉयमेंट, यू फील प्लेजर, you will feel love for reading, and each time you will learn some experience, each time you will grow with knowledge, and in this way you will widen your vocabulary. Consult dictionary to know the meaning of the words which is unfamiliar with you, which you are not aware of, and know how the words are used in the context. Next, तो जो मैंने आज आप लोगों को चैप्टर पढ़ाया, एनिमल्स इन द प्रिजन, जवाहरलाल नेहरू की आत्मकथा के से लिया हुआ टुवार्ड्स द फ्रीडम, जिसमें जवाहरलाल नेहरू ने देहरादून जेल में 14 महीना 15 दिन जो रहे और वो नेचर से कैसे जुड़े रहे, कैसे सभी मौसमों का उन्होंने एंजॉय किया, कैसे वो तोता से प्यार किया, कैसे वो कबूतर को देखा, कैसे वो शाम के समय लिजार्ड्स के शिकार के लिए परिंदे के पीछे दौड़ती है, उसे उन्होंने देखा, और दिन भर की थकान को कैसे वो हिमालय को देखकर उनकी थकान दूर हो जाया करती थी। तो प्यारे बच्चों, आप इस वीडियो को बार बार सुनेंगे, देखेंगे, और साथ ही साथ जो आपके सिलेबस में रेनबो बुक प्रिस्क्राइब की गई है इसे पढ़ेंगे तो आप ज़्यादा समझोगे, ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर होगा, और जो मैंने बताया आप इसे अपने वर्ड में लिखेंगे. You will write all the things in your words, because in your examination two type of question comes, objective and subjective. In subjective you have to summarize the whole chapter, and from paragraph number 1 to 15 I explained. Rest of the paragraphs will be explained in upcoming sessions. Hope all of you enjoyed my session. और एक बार मैं सभी बच्चे जो हमारा गया गाइडेंस प्रोग्राम, those who are watching all over Bihar, please like गया गाइडेंस channel, share it with maximum people so that students our state can benefit from this, and like it. And if you can also comment your views on my teaching, what have you learned from us. So hope we will meet in next session. Have a wonderful day to all of you. Goodbye everyone. Thank you.